इनका ये छींक इंसान के लिए तमाचा है, क्योंकि इलेक्शन के वक्त इंसान आपस में झगड़ते हैं, पर ये नहीं। देखो, ये जब शिकार करते हैं तो अकेला नहीं कर पाते, क्योंकि उनका शिकार उनसे भी बड़ा होता है जो उनको मार भगा सकता है। इसीलिए ये झुंड में शिकार करते हैं। पर शिकार करने से पहले इनके बीच एक इंटरेस्टिंग चीज होती है, वोट, वो भी यूनिक तरीके से छींक मार के। जब ग्रुप के लीडर्स छींक मारते हैं तब बहुमत की जरूरत नहीं पड़ती, कुछ ही छींकों से डिसीजन बन जाता है। पर जब कमजोर डॉग छींक मारते हैं तो बहुमत छींकों की जरूरत पड़ती है शिकार पर अटैक करने के लिए।